माशाल्लाह जी, ये लाखे साहब की जो है, लाखे की अपनी जो है ब्रीड आ चुकी है हमारे पास। 10 अंडे रखे थे और 10 के 10 जो हैं बच्चे हमारे पास आ चुके हैं। लाखे इंशाल्लाह बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा इंशाल्लाह। शौक करवाऊँगा इनका भी जी। ये अभी आधे-आधे दिन के नहीं बल्कि एक-एक दिन के हो चुके हैं, कल निकले थे। एक-एक दिन के हो चुके हैं और थोड़े बड़े हों तो इनका शौक आपको करवाता हूँ।